दोस्तों हमारे पास आईफोन 14 प्रो मैक्स आया है। इस फोन की डिस्प्ले पानी में जाने से ग्रीन हो गई है। हमने इसी डिस्प्ले को रिपेयर कर दिया है। हमने कोई भी न्यू डिस्प्ले नहीं डाली। आप देख सकते हो ये डिस्प्ले प्रॉपर चल रही है। अगर आपके पास भी कोई ऐसा फोन है जो पानी में चला गया है, अपडेट कर लिया है आपने, तो आप हमारे स्क्रीन पे नंबर पे कांटेक्ट करो और हम फोन को खोलने के बाद वापस वाटर सील किट लगा के IP60 मशीन से करके देते हैं। अच्छा, आपको हमारे बारे में कैसे पता लगा भैया? मैं YouTube में देखा था आपका वीडियो। अच्छा भैया, 1 शॉट में आपका फोन रेडी हो गया? हाँ, 1 शॉट में हो गया। 1.5 घंटा लगा, 1.5 घंटे में सही कर दिया भैया ने। परफेक्ट चल रहा है? एक नंबर चल रहा है, देखो फोन।